और बढ़िया सर, चाहिए कैसे है सर? बढ़िया बढ़िया, आप बताइए अपना। सब तो बोला था चल रहा है, आप लोग का आशीर्वाद से दे। बहुत दिन बाद आए हम भी। जी हाँ, बहुत दिन बाद तो आए। तो बढ़िया सा मसाज कीजिए जो यूनिक, थोड़ा थोड़ा स्ट्रेस दूर हो जाए। ठीक है सर, और कुछ? ठीक है, बस हाँ, इतना था बस। थैंक यू।
अच्छा सर, हमको तो नींद लग रहा है। नींद लग रहा है तो सर हो जाइए, थोड़ा आराम का करिए। मसाज बहुत मस्त, बहुत ही अच्छा। हाँ, और बोलिए सर। अच्छा, आप मसाज का मतलब मसाज करने का कोर्स लिया है कि गॉड गिफ्ट है आपको? ये हर चीज़ एकदम परफेक्ट गॉड गिफ्ट है सर। गॉड गिफ्ट है। बहुत ही ज़बरदस्त, हम्म, एकदम एकदम नींद लग रहा है। उसे दे दीजिए सर।